दोस्तों, क्या आपको पता है कि छींक आना एक मुआवजा है, मगर इस छींक के पीछे असल साइंस क्या है? आइए मिलकर पता लगाते हैं। एक छींक तकरीबन 40,000 बूंदों पर मुश्तमिल होती है। 100 मील फी घंटा की रफ्तार से जिस्म से बाहर निकलते ही छींक की बूंदें 6 फुट के फासले पर गिरती हैं। जब आप सो रहे होते हैं तो उस वक्त छींक नहीं आती, क्योंकि उस वक्त छींक को मतहरक करने वाले असाब भी सो रहे होते हैं। छींक न सिर्फ नाक बल्कि जिस्म के तमाम हिस्सों से वायरस और बैक्टीरिया समेत कई जरासीमों को बाहर फेंकती है। और हाँ, भूलना मत, छींक के दौरान दिल की धड़कन भी बंद होती है। मज़ीद सर्च बेस मालूमाती वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल विलेज ऑनलाइन टीम को सब्सक्राइब लाजमी कर लें।